वो देखिए डॉक्टर साहब, ठंडी में खांसी आती थी ये तो ठीक है, लेकिन साला गर्मी में भी खांसी आ रही है। बेटा खांसी ठंडी के वजह से नहीं, बीड़ी के वजह से आती है। जरूर वो साला बीड़ी पीता होगा। हाँ डॉक्टर साहब, बीड़ी तो वो पीता है। बस एक बार ये सुई उसको लग जाए तो कुछ बात बने। डॉक्टर साहब नमस्ते। हर साला नमस्ते बाद में करना। अबे रुक जा भाई, थोड़ा देर शांत हो जाए यार। ये बता बीड़ी पीता है, ठंड लगती है तो साला टोपी क्यों लगा रखा है? निकाल इसको। ये क्या है बे? टोपी मजाक नहीं।